अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है भाईजान? खैरियत? तबीयत से ठीक है इंशाल्लाह। आज बहुत स्लो मूवमेंट थी, बहुत स्लो मूवमेंट थी, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 15-16 के करीब हैं। टारगेट हुआ है, देख लीजिएगा वीडियो इंशाल्लाह। दो और मिल गए हैं माशाल्लाह हमें। इंशाल्लाह उम्मीद है और भी कुछ ना कुछ हासिल होगा। अल्हम्दुलिल्लाह 2 भाईजान और भी दाने हाथ में आ गए हैं। चलो माशाल्लाह बड़े हैं रेड हेड। इंशाल्लाह मज़ीद भी इंशाल्लाह हाथ आएंगे। एक कोई नहीं हमारी, एक कोई मैं कोई नहीं है।